Hello friends, welcome to my channel. My name is Devubrata Saha, call me Dev. तो आज का हम चैनल में हम बात करेंगे मैंने एक हेलमेट लिया था रिसेंटली स्टीलवर्ड। जैसे कि आप देख रहे हो ये हेलमेट का नाम है महादेव। महादेव हेलमेट का नाम है। ये है इसका वाइज़र। तो आज हम ये करने वाले हैं। ये है शिव जी, ये है शिव जी, जय बाबा, ये है महादेव। ठीक है, आज हम वाइज़र चेंज कर रहे हैं। वाइज़र कैसे चेंज करते हैं तो वही मैं आपको दिखाऊंगा। ये है स्टीलवर्ड का जो प्लेन वाइज़र है, क्योंकि मैं रात को अभी चला रहा था, रात को बहुत दिक्कत होती थी। तो अभी खोल के आपको दिखाऊंगा कैसे खोलते हैं, कैसे लगाते हैं, जो कि आप भी घर पे कर सको। और मेरे इस चैनल पे ज़रूर लाइक करना, ताकि ये मेरा पहला वीडियो है और भी आगे वीडियोस आते रहेंगे। तो चैनल के लिए राइट साइड में क्लिक कीजिएगा। ये लेट्स स्टार्ट नज़दीक लिया, मैं इसको एडिट कर दूँगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, अभी मैं एक वाला खोल रहा हूँ, तो थोड़ा मुश्किल है, लेकिन करते करते अब ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट में काम हो जाएगा सब कुछ। सब ये इंस्टॉल भी कर लूँगा। तो ये हो गया। ये एक बाहर का पोर्शन है, इसको मैं ऐसे खोल रहा हूँ लगा के, आराम से डाल दिया मैंने। और इसके अंदर होता है नट बोल्ट नट और बोल्ट आ गया मेरा स्क्रू ड्राइवर। स्क्रू ड्राइवर से हम ऐसे इसको आराम से खोल के इसको दबा के रखना है, ताकि ये बाहर निकल ना जाए। ये खोल दिया, इसको निकाल लिया। और निकालते ही दो चीज़ निकलती है। पहली बात तो ये है, ये हो गया, ये आपका जैसे ये ऐसे घुस जाता है। ये हो गया पहला पार्ट, और ये हो गया सेकंड पार्ट। अब ये हो गया, ये वाइज़र पूरा चल गया। वैसे ही मैं इस तरफ भी ऐसे निकाल के ये पूरा निकल गया आराम से, दिक्कत भी नहीं। 2 मिनट का काम है। अब ये जैसे आप बाहर हो, तो आपका स्क्रू ड्राइवर हो, तो ऐसे में आप बाहर भी कर सकते हो। क्या ऑन रोड आप जा रहे हो, आपके पास एक स्क्रू ड्राइवर है, ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट लगेंगे। तो निकालने के बाद और एक चीज़ निकलता है, जो कि ये इसके अंदर में ये 2 होल होते हैं, और यहाँ पे होल लगा हुआ है। तो आपको पता है इसको कैसे बिठाना है। ये पूरा पूरी ऐसे बैठ जाता है। इसको मैंने निकाला,
नट लगा के टाइट करके इसका भी लगा दिया। तो दोस्तों लाइक करना ज़रूर